ओके, ऊपर वाला हिस्सा गर्दन में रिलैक्सेशन आ गई है। ठीक है, थोरैसिक स्क्वाट में कोई रिलैक्सेशन मिली है आपको? खुल गई है ये जगह। अब लोअर बैक की तरफ आप आहिस्ता आहिस्ता हम लगाना होंगे इंशाल्लाह, वो भी सारा ठीक करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है ना, आप ऐसे करें कि थोड़ा सा पीछे खो जाए, पीछे खो के बैठो। ओके, ये रखिए,